ये है CMF बाय नथिंग वॉच प्रो। अगेन काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉम्पैक्ट सी बॉक्स पैकिंग, और इसके अंदर ये भी इस प्रकार से खुल जाता है। यहाँ पर डिटेल स्पेसिफिकेशंस दिया हुआ है, प्लस ये है वॉच का स्ट्रैप, सिलिकॉन मटेरियल से बना हुआ है, स्किन फ्रेंडली है। ये है वॉच। अगेन इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी यूनिक है, काफ़ी अलग दिखता है दूसरे वॉचेस के कंपैरिजन में। ये देखिए बटन्स प्लस स्पीकर है, एकदम प्रीमियम लेवल का है। और यहाँ पर ये चार्जिंग अडेप्टर दिया हुआ है, और ये है बुकलेट। जो वॉच का ऐप है उसका QR कोड यहाँ पे दिया हुआ है। पूरा रिव्यू का इंतज़ार कीजिए।